शाम का वक्त था। नदी के किनारे सूरज की आखिरी किरणें पानी पर थरथरा रही थीं, जैसे रोशनी भी धीरे धीरे विदा ले रही हो। हवा में नमी थी, हल्की सी, ऐसी जैसे वक्त थक कर कहीं रुक गया हो, गहरी सांस ले रहा हो। पुरानी दरगाह का आंगन जैसे सदियों से उसी शाम का इंतजार कर रहा था। काई जमे हुए पत्थरों पर सूरज की आखिरी लौ भी अब चुप हो चली थी। ऐलान रोज की तरह वहीं आ बैठा था, हाथ में एक पुरानी सी नोटबुक, जिसके पन्ने अब तक शायद कभी लिखे ही नहीं गए थे। कुछ कहना चाहता था वो, कुछ लिखना, लेकिन हर बार जैसे कुछ महसूस करता और रुक जाता, जैसे उसके दिल के भीतर लफ्ज गूंजते थे पर कागज तक पहुंचते पहुंचते खामोश हो जाते थे। अचानक एक आहट हुई। न आवाज थी, न कोई दस्तक, जैसे हवा ने किसी नई खुशबू को जन्म दिया हो। ऐलान ने सर उठाकर देखा। वो आई थी, माहिरा। एक सफेद दुपट्टा हवा में लहराता हुआ, जैसे वो खुद भी हवा का हिस्सा हो। कदम इतने हल्के जैसे जमीन पर कोई बोझ ही ना हो। आंखें बंद किसी ऐसे रहस्य में जो सिर्फ वही समझ सकता है जिसने कभी अपनी दुआओं को आंखों के पानी में बहाया हो। वो चुपचाप आई, ऐलान के सामने बैठ गई। कुछ नहीं कहा, ऐलान ने भी कुछ न पूछा। 5 मिनट, 10 मिनट, या शायद एक उम्र। फिर उसने धीमे से कहा, ये जगह शांत है पर यहाँ हर चीज बोलती है। ऐलान ने पहली बार उसे ध्यान से देखा। वो सिर्फ एक चेहरा नहीं था, वो एक हाला था, एक रोशनी जो उसके भीतर तक उतरती चली गई। तुम पहली बार आई हो? ऐलान की आवाज जैसे खुद उसे सुनाई नहीं दी। माहिरा ने मुस्कुराकर कहा, नहीं, तुम पहली बार देख रहे हो। ऐलान कुछ पल चुप रह गया, फिर धीमे से पूछा, तुम्हारा नाम? माहिरा ने अपनी आंखें आसमान की ओर उठा दी। नाम तो खामोशी है, लेकिन लोग मुझे माहिरा कहते हैं। वो फिर चुप हो गई, जैसे उसने एक राज कहकर खुद को उस राज में छुपा लिया हो। ऐलान ने दिल ही दिल में सोचा, ये लड़की किसी पल की नहीं, ये तो किसी दुआ की कोख से जन्मी है। वो दोनों वहीं बैठे रहे, न कोई सवाल, न कोई जवाब, सिर्फ हवा, दरिया और दो खामोश वजूद। फिर वो उठी, चल दी। ऐलान ने पीछे से नहीं पुकारा, बस उसे जाते हुए देखता रहा। और तभी उसके दिल में एक नया लफ्ज उभरा, सबब। वो उसकी जिंदगी की पहली बेकरारी थी, और शायद आखिरी भी। याद की महक। ऐलान उस रात सो नहीं सका। माहिरा की आंखें उसके अंदर कहीं ठहर गई थीं, जैसे कोई पुराना नगमा जो बरसों बाद सुनाई दे मगर बोल याद ना आए। नदी का किनारा, वह पल, वह खामोशी, सब कुछ उसके भीतर गूंजता रहा। अगली शाम वह फिर वहीं था। दरगाह की छत पर कबूतर अब भी वैसे ही बैठे थे, हवा में वही नमी थी और पानी भी उसी तरह बह रहा था। लेकिन ऐलान के दिल में अब इंतजार का एक नया रंग घुल चुका था। वह आई, चुपचाप, बिल्कुल वैसे ही जैसे पिछली शाम आई थी। आज उसके दुपट्टे का रंग हल्का नीला था, आसमान जैसा। ऐलान के होठों पर एक हल्की सी मुस्कान खिल उठी, जैसे वह जानता हो कि वह आएगी, जैसे उसका आना किसी पुराने वादे की तामीर हो। माहिरा इस बार अपने साथ एक छोटा सा पत्थर लाई थी, जिस पर एक शब्द खुदा था, फना। ये तुम्हारा नाम है? ऐलान ने पूछा। माहिरा ने हल्के से सिर हिलाया। नहीं, ये तुम्हारी कैफियत है। तुम फना हो और मैं कारण। ऐलान चौंक गया। वह कैसे जानती थी? कभी कभी कुछ लोग यूं मिलते हैं जैसे वे तुम्हें पहले से जानते हों, जैसे किसी पुराने ख्वाब में तुम्हें देखा हो। उस दिन वे दोनों बहुत देर तक बैठे रहे। खामोशी बोलती रही और वे सुनते रहे। माहिरा ने कहा, इश्क को शब्दों में मत बांधो, वह बह जाता है। जैसे नदी के पानी को रोक लो तो वह कीचड़ बन जाता है। ऐलान ने धीमे से पूछा, तो फिर क्या करें? माहिरा ने नदी की ओर इशारा करते हुए कहा, इश्क को नदी की तरह बहने दो, न उसे रोकने की कोशिश करो, न उसे काबू में लाने की, बस बहने दो अपने अंदर। उस दिन के बाद वे रोज मिलते, न कोई वक्त तय होता, न कोई दिन, बस जब रूहें पुकारती वे एक दूसरे के सामने आ जाते। माहिरा कभी कोई खुशबू लाती, कभी एक लफ्ज़, कभी चुप्पी, तो कभी कोई पुरानी याद। ऐलान ने उसके साथ रहते हुए शब्दों से प्रेम करना सीखा, ना लिखना, ना कहना, सिर्फ महसूस करना। एक दिन माहिरा ने उससे कहा, कभी कभी तुम किसी को याद नहीं करते, वह तुम्हारे भीतर बस जाता है, जैसे कोई खुशबू जो कपड़ों से अलग नहीं होती, जैसे कोई दुआ जो हवाओं में घुल जाती है। ऐलान ने उसे देखा, बहुत देर तक, फिर धीमे से कहा, अगर तुम कभी ना भी आओ तब भी यह नदी तुम्हारी महक सुनाती रहेगी। माहिरा मुस्कुराई और कहा, फिर वह दिन दूर नहीं जब तुम मुझे महक में ढूंढोगे। उसी रात ऐलान ने पहली बार उसे अपने ख्वाब में देखा। वह चांदनी में लिपटी हुई नदी के किनारे खड़ी थी, हाथ में एक दिया और होठों पर एक सवाल, अगर मैं चली जाऊं तो क्या तुम मेरी खामोशी को सुन पाओगे?
ऐलान ने ख्वाब ही में जवाब दिया, तुम आवाज नहीं हो, तुम तो मेरी रूह की गूंज हो। और उसी पल सपना महकने लगा।